रवीना टंडन जी आपका फ़ोन आया है। रवीना टंडन जी आपका फ़ोन आया है। प्लीज़ पिकअप द कॉल, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपका दोस्त ने फ़ोन किया है, आपका दोस्त ने फ़ोन किया है। प्लीज़ रवीना टंडन जी फ़ोन उठा लीजिए ना, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना। पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। दोस्तों इस शायरी का एक भी लाइन अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद। 2024 हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों, हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों।